दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं आदि पुरुष मूवी के टीजर के बारे में, जो देखने में एक मूवी कम और कोई 7-8 साल पुराना वीडियो गेम ज्यादा तेरे शक्ल देखने के बाद तू अपने बाप की औलाद नहीं पड़ोसी की औलाद ज्यादा लगता है, फिर भी तेरे सब्सक्राइबर तेरी वीडियो देखते हैं। दिया। बाकी मैंने ये सुना था राम जी की जो सेना थी वो वानर सेना थी, लेकिन इस फिल्म के डायरेक्टर ने तो वानर सेना को बेचारी गोरिल्ला सेना में बदल दिया। अबे बॉबी उस्ताद बेटे वो बंदर ही है, वो तेरी वीडियो देखने के बाद उनको बाबासीर हो गया। हमारी वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना है। बहुत जल्दी आपको नया कंटेंट देने वाले, तो प्लीज भाई चैनल सब्सक्राइब कर लेना मेरे भाई।